I was very, very skeptical, and I was nervous. I didn't know whether I should take up such a project, because there's never been an open talking about such an issue when it comes to films. So I wasn't sure ki, and Vikram was very vocal about it, that he wants an immediate release after he shoots the film. So I knew technically it might be my debut film. So I wasn't sure ki, whether I should pick up such a subject or no. So I was nervous, but then I think I met him. He called me up again. I met him again, and I must tell you guys that this film has been co-written by a hacker, an ethical hacker, coder. So I got to know about a lot of real life stories, real life incidents, which happened with the girls, women, men. Anyone can get hacked. So that kind of moved me. And I decided, I think if it can change people's perspective about hacking, cyber crime, and maybe people would take some learning back after watching the film, and they would speak about it openly, you know? It's very important that we speak about it, which we usually don't do. Yeah. Hi, Hina. Hi. So, the story talks about how a young boy is obsessed with an older woman. As we go with the title head, how will you react if a certain situation arises in your real life? Because coming from a tinsel town, you guys have a list of fan following. So how will you react if something, such situation arises in your real life? Well, it depends how I deal with technology and how much dependent I am on it. Like a lot of people ask me ki kya hoga agar aapka Instagram hack ho jayega, because every second third day mere personal number pe mujhe messages aate hain jo mera number jo hai jo Twitter aur Instagram se registered hai. Every second third day I get messages that your new Twitter password is this, your new Instagram password is this. That means someone is trying to hack it. So then people say aap kya karoge agar kisi ne kisi din hack kar liya to. I tell them theek hai, kar le. So it depends that how used to you are of technology, how important social media is to you, how important rest of the stuff, you know, these apps and everything is to you. To me, it wouldn't make much difference, because anyway, my life is out there. So there's nothing, I'm anyway a very vocal person about whatever is happening around. So I don't think it'll make any difference to me. So you can work without social media. I can work, huh? Yeah, I'll make a new account. See, that's not going to change my followers. People who follow me, whether it's 1 million, 50,000 or whatever, they'll still remain my followers. That person will just take my account away. Sure. Oh, yeah. Hi, Hina. Monish. Monish. Hi, Monish. Hina, आपने जब ये रिश्ता किया उसके बाद आपको एक आदर्श बहू का टाइटल मिला. जी. उसके बाद आप बिग बॉस में आए. जी. वहाँ आपको फैशनिस्टा का एक टैग मिला. जी. अब आप ये फिल्म कर रहे हैं, तो इस फिल्म में भी ऐसा कुछ है कि आपको कोई एक नया टाइटल मिल सकता है? अब ये मैं कैसे बताऊँ, ये तो आप फिल्म देख के बताइए. मेरे लिए तो ये कैरेक्टर चूज करने का एक बहुत बड़ा रीज़न ये था कि ये लड़की कितनी फियर्स है, ये लड़की कितनी करजस है. ऑफकोर्स शी गोज थ्रू अ लॉट, ऑफकोर्स हर लाइफ इज ट्रॉमेटाइज्ड, ऑफकोर्स देयर कम्स अ पॉइंट वेयर शी कम्प्लीटली ब्रेक्स डाउन. उसको कुछ समझ नहीं आता है वो क्या करे. बट देन कम्स द स्ट्रेंथ विच इज इन यू. You got to recognize it. And मुझे ऐसा लगता है कि जैसे मैंने आपको पहले भी कहा कि depression एक बहुत ही ज़्यादा serious issue है, जिसके बारे में शायद कुछ लोग बात करते हैं लेकिन बहुत सारे लोग अंदर ही दबा के रखते हैं, और I think they live with it for the rest of their lives. And sometimes people even unfortunately take their lives away, which is very sad. So I would say you should reach out to people, your loved ones, your family members. People will help you. जो हम बात नहीं करते हैं इस बारे में, चाहे स्टॉकिंग हो, चाहे हैकिंग हो, चाहे कुछ हो, जब हम इस बारे में बात नहीं करते हैं और अंदर ही इतने वल्नरेबल हो जाते हैं, इतना ज़्यादा किलस्ते रहते हैं कि वी जस्ट टेक ड्रास्टिक स्टेप्स विच वी शुड नॉट. कहते हैं ना वो एक और एक 11 होते हैं, राइट?
अकेले अकेले ही सबसे जूझ रहे हो तो डेफिनेटली एक पॉइंट आएगा जहां पर आप कंप्लीटली शैटर हो जाओगे. लेकिन अगर आप किसी को अपने बारे में, अपनी प्रॉब्लम के बारे में बताओगे, शायद वो आपको कोई बेहतर सोल्यूशन दे. सो आई थिंक वी शुड रीच आउट टू पीपल एंड टॉक अबाउट डिप्रेशन, टॉक अबाउट स्टफ व्हाट इज हैपनिंग, टॉक अबाउट आई एम गोइंग थ्रू दिस, प्लीज हेल्प मी आउट. इट्स वेरी इंपॉर्टेंट. हाय, दिस इज प्रिया फ्रॉम लाइव न्यूज़. हाय प्रिया. हिना, मेरा आपसे सवाल है. पहले तो फर्स्ट ऑफ ऑल कॉन्ग्रेचुलेशन की आपकी पहली डेब्यू मूवी है. थैंक यू. एंड सेकंड मेरा सवाल आपसे ये है कि जैसे अभी आप बिग बॉस में आए, आपका एक ग्लैमर लुक वहाँ से बाहर आया, आपका बहुत अच्छा लगा क्योंकि 9 साल तक आपने ये रिश्ता तय करा था, मैं लीड रोल किया. तो इस मूवी को करने में, क्योंकि वो एक बहू का रोल था, ये एकदम बिल्कुल ग्लैमर अलग है, इसमें कोई ऐसी डिफिकल्टीज आपको फेस करनी पड़ी जो आपको लगा कि ये बहुत डिफिकल्ट हो रहा है आपके लिए? ये फिल्म तो मैंने अभी 4 महीने पहले की. ग्लैमर तो मैंने बिग बॉस के बाद जाने ही नहीं दिया है. उसका तो मैंने हाथ ही नहीं छोड़ा है, ना छोड़ूंगी. आई थिंक ग्लैमर की वजह से ही मुझे ये फिल्म मिली है, बिकॉज शी इज़ अ चीफ एडिटर ऑफ अ फैशन मैगजीन. सो विक्रम वॉन्ट पिक्चराइज मी लाइक दैट, यू नो, शी इज़ द स्टैम इन माई फिल्म. सो आई थिंक आई शुड कीप इट अप, आई शुड लेट द ग्लैमर डाई. बट एट द सेम टाइम आई थिंक इवेंचुअली आपके आउटफिट्स, आपका फैशन सेंस, आपके आपका मेकअप, आपके हेयर लुक्स और वट एवर द वे यू अपीयर योर अपियरेंसेज, ये सब आई थिंक एक हद तक वर्क करता है. इवेंचुअली इट्स योर टैलेंट, योर परफॉर्मेंस, चाहे आप किसी की भी एग्जाम्पल ले लें, इंडस्ट्री में वही सर्वाइव कर पाता है. सो आई थिंक वी शुड फोकस ऑन दैट. रोहन, इतने सारे कमर्शियल्स के बाद आप फिल्म हासिल करने में कामयाब हो गए, फिल्म आपको मिल गई और हिना इंडस्ट्री में आप मशहूर हो चुकी हैं, तो फिल्म मिलने पे कैसा महसूस हो रहा और क्या हिना के साथ कोई प्रेशर ही महसूस किया आपने? प्रेशर मैंने महसूस किया है, ही इज सच अ गुड एक्टर. थैंक यू सो मच. जी, हिना के साथ काम करके बहुत ज़्यादा मज़ा आया. वो काफ़ी टांग खिंचाई करती है मेरी. बट ऑल्सो अबाउट द फिल्म, विक्रम सर के साथ काम करके भी काफ़ी ब्लेस्ड फील करता हूँ कि अगर पहली फिल्म, अगर मैं बोलूँ एज लीड, अगर मुझे मिली और इतने बड़े डायरेक्टर के साथ और इतनी अच्छी एक्टर के साथ, तो आई थिंक मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ. मुंबई सारा शूट जो है बॉम्बे में हुआ. बॉम्बे की, बॉम्बे बेस्ड कहानी है और हम आई थिंक 3.5-4 months. बट नॉट लाइक 4 months एट अ स्ट्रेच, मतलब बिट्स एंड पीसेस. इन डिफरेंट स्केड्यूल्स. डिफरेंट स्केड्यूल. फिल्म को लेकर आप जो है रिलीज को लेकर कितने उत्साहित हैं या डर? मुझे तो बड़ा डर लग रहा है अभी. मैं सच्ची बताऊं आपको, क्या होता है ना, कभी कभी कोई ट्रेलर ऐसा लगता है आपको, जैसे मैं भी एज अ व्यूअर जब कोई ट्रेलर देखती हूँ तो ऐसा लगता है कि हाँ ये एवरेज है, ठीक है, चलो देखते हैं फिल्म कैसी होगी. कभी कभी कोई ट्रेलर आपको पसंद ही नहीं आता है. अब ये फिल्म का ट्रेलर, वी वर नॉट एक्सपेक्टिंग कि इट विल बी सो वेल रिसीव्ड, पीपल विल रियली लाइक इट, और इतनी ज़्यादा इंट्रीग पैदा कर दिया है सबके दिमाग में, मन में, इस ट्रेलर ने, दैट इट वॉज ट्रेंडिंग फॉर 5 days. और अब लोग फिल्म देखना चाहते हैं कि फिल्म में क्या है. तो अब मेरे को ना बहुत ही हो गया कि कहीं ओवर एक्सपेक्टेशन ना हो गई हो सबकी. पता नहीं क्या होगा, तो मैं बड़ी नर्वस हूँ आई थिंक, है ना. हाँ, मतलब जस्ट एक्सपेक्टेशन जितनी भी हो, हम नर्वस तो एनीवे रहने वाले. आई नो, पर प्लीज आप फिल्म जरूर देखिएगा और प्लीज कुछ लर्निंग घर ले जाइएगा. इट्स फैब, इट इज ब्रोकन ऑल द रिकॉर्ड्स, इट्स डूइंग सो वेल. मेरा प्रस्पेक्टिव तो यही है कि बाबा इट्स वर्किंग फॉर देम, इट्स वर्किंग फॉर मेकर्स, इट्स वर्किंग फॉर ऑल द कंटेस्टेंट्स. यू सी दे आर सो फेमस, पीपल लव देम. आई डोंट सपोर्ट एनीबडी, बट आई कैन टेल यू दिस मच दैट आई सी, दिस इज माई पर्सनल ओपिनियन, आई सी रश्मि, सिद्धार्थ, शहनाज, आसिम, आई सी देम इन टॉप 4. They've done pretty well. Hi. In the season. Hi. Hi. संजीव चौहान मैम, आपको जो सीरियल पे देखा है वो इमोशनल स्क्रॉल में देखा था. बहुत ज्यादा रोते हुए, तो ये चैलेंज कैसे आया? और ये विक्रम भट्ट की जो मूवी होती है, ये एकदम थ्रिलर और दूसरे टाइप की मूवी होती है इंडस्ट्री से हट के, इसमें आपको कितनी परेशानी आई उस जगह से हट के इसमें रोल करने?
नहीं मुझे परेशानी तो नहीं आई, मैं आई रोते हुए देखा, रोते हुए देखा आप मुझे इस फिल्म में भी रोते हुए ज़रूर देखेंगे मैं इस फिल्म में भी बहुत वल्नरेबल हूँ क्योंकि ये एक ऐसी लड़की की कहानी है जिसको एक लड़का बहुत बुरी तरह से स्टॉक करता है, बहुत बहुत ही ज़्यादा उसकी लाइफ मिजरेबल कर देता है, हैक करता है हर चीज़ उसके इर्द गिर्द कि उसके पास कोई रास्ता नहीं रहता है। तो एक बेबस बेसहारा जब आप हो जाते हैं, कहानी लड़की की है लेकिन हो किसी के साथ भी सकता है, सो उस पर दर्शाई गई है ये कहानी। लेकिन इवेंचुअली व्हाट मैटर्स इज आई थिंक हम सब कहीं ना कहीं एक पॉइंट हमारी लाइफ में आता है जहाँ वल्नरेबल हो जाते हैं, जहाँ वी फील दैट वी आर शैटर्ड, वी आर ब्रोकन, अब हम कुछ नहीं कर सकते लाइफ में, हमारा कोई नहीं है, हमसे कुछ नहीं होगा। बट देन कम्स अ पॉइंट जहाँ शायद कोई एक आपको थोड़ा सा थोड़ी सी हिम्मत देता है या आपके अंदर वो करेज आता है, वो स्ट्रेंथ आती है कि यू स्टार्ट फाइटिंग बैक। सो आई थिंक शैटर होना, वल्नरेबल होना इज नॉट अ प्रॉब्लम और अ डिजीज, इट कैन हैपन टू एनीबडी, वी ऑल आर ह्यूमंस, बट वॉट मैटर्स इज हाउ वी फाइट बैक। सो आई थिंक वी शुड हैव दैट करेज। Transformation from a TV world to a big screen, right? But your journey was not a bed of roses. Like, you have been told a lot, especially during your parents' cans. And then yesterday, Mr. Kamal Arkhan was trolling you for your work and everything. So how you take all these criticism? Like, are you really open to such bad suggestions from people? See, a film critic has every right to talk about a film, give an opinion, good or bad. Mm-hmm. It's okay. But I think I agree that we should not get intimidated, and it can happen with anyone, and everyone has the right to express and give their opinion about any film. But let the film release, right? Mm-hmm. When the trailer is loved, when it was trending for 5 days, see, I don't belong to this industry and I got to know that a trailer trending for 5 days is a big deal. I don't know, main aap logo se puchti hu, maine to yahi suna ki it's quite a thing that a trailer trends for 5 days. Mere saath to pehli baar ho raha hai. To mujhe to bahut khushi hui ki mera trailer, pehli film ka trailer 5 din trend kiya. इसका मतलब, और आप लोगों से जब मैं ऑफ कैमरा भी बात करती हूँ जहाँ माइक्स नहीं होते, कुछ नहीं होते, आप सब लोगों ने, बॉम्बे की मीडिया ने मुझे यही बोला कि हमको फिल्म देखनी है, हम तो बड़े एक्साइटेड हैं, तो फिर क्यों, वाई समवन आउट ऑफ द बॉक्स इज गिविंग अ टिप्पणी ऑन समथिंग विच इज नॉट इवन देयर। यू हैव एवरी राइट टू एक्सप्रेस, बट एट द राइट टाइम। इट डजंट हर्ट मी, it doesn't hurt me, no, you can't take the credit away. Hina, how much Hina is seen in the character, and how did you prepare for the role of the fashion editor? She as the fashion editor, I don't think I had to do much, because I am out there when it comes to wearing stylish clothes or trying new hairstyles every day, so I think it was quite easy. But I think I would relate to Sam in the next part where she just completely switches and becomes this strong woman. So I really relate to that. I think I am that kind of a person in my real life. Hi, last question. Rohan, hi. Hi. Ye thriller movie hai, character bahut different hai. So how did you prepare yourself for this game? I think I said enough. You say, how did you prepare? because ye jo character hai, wo kafi dark cheeze karta hai, kafi galat cheeze karta hai, agar hum socially देखने जाए तो I cannot judge him as Rohan. I have to understand why does he do that. वो क्यों ऐसी सारी चीज़ें करता है, and एक बार वो समझ जाते हैं हम, एक बार उसका core समझ जाते हैं, तो बाकी सारी चीज़ें अपने आप convincingly, एक conviction आ जाता है as an actor to perform. तो मेरा preparation यही था to understand why, obligation जो होता है character का, तो वो समझना है. और because हर villain के दिमाग में वो तो hero है, वो कभी भी रीजन के साथ करेगा जो भी करेगा, तो वो रीजन बस एक बार समझ में आ जाए एज एक्टर, तो वो मैं कन्विक्शन के साथ परफॉर्म कर पाता हूँ. एंड हिज रीजन वाज दैट ही इज मैडली इन लव विद मी इन द फिल्म. यस, एवरीथिंग फॉर लव, एनीथिंग फॉर लव ही सेज, व्हिच इज नॉट राइट, है ना. चलिए, थैंक यू सो मच गाइस, थैंक यू.